बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। सो दिस इज़ बिजनेस स्टडीज़ विद साद अब्दुल करीम। हाँ, ज़रा म्यूट कर देना अपनी आवाज़ को ना। जी सर। हाँ, मार्केटिंग कॉम्पिटिशन एंड द कस्टमर। मार्केटिंग इज द मैनेजमेंट प्रोसेस विच आइडेंटिफाइज कस्टमर वॉन्ट्स, एंटिसिपेट्स देयर फ्यूचर वॉन्ट्स एंड देन गोज अबाउट सेटिस्फाइंग देम प्रॉफिटेबली। ऑब्जेक्टिव्स ऑफ मार्केटिंग डिपार्टमेंट: आइडेंटिफाई कस्टमर नीड्स, मेंटेन और इम्प्रूव इमेज, इंक्रीज सेल्स रेवेन्यू, anticipate changes in customer needs, increase or maintain market share, target a new market or market segment, develop new products, differentiation of product, business constant improvement to extend lifeline of product, overcome competition. Now let's understand a product oriented business. We already gone through with each and every slides, so we are actually having the revision before the final session of the exam. So a product oriented business, one which focuses mainly on the product itself. These usually produce basic necessities such as fresh foods. The manufacturer and retailer are mainly concerned with the price and quality. Whereas a market oriented business, one which carries out market research to find out what a consumer wants before a product is developed and produced. They are better able to survive and be successful because they are usually more prepared for changes in customer taste. So a product oriented business which mostly used with the fruits and vegetable means produce first and then market later, or secondly it goes with the invention, whereas 99% of the product are market oriented businesses. First we find out what is the consumer need and accordingly we are going to produce it. What are the responsibilities of marketing department? Sales, international and national sale of the product, research and development, market research and testing, promotion, advertising within the marketing budget, distribution, transportation. Reasons why the importance of marketing orientation is growing: greater competition, shorter life cycle, consumers are more demanding, markets are more fragmented, competitors have a clear idea of customer needs, customers are more informed, markets are more open. Some marketing concept: a marketing budget is a financial plan for the marketing of a product or product range for a specific period of time. So simply speaking, marketing budget is the financial aspect of the future. Market size is the value of sales in the market measured by number of units or value of sales. Now, market share is a percentage of sales in the market. Mass market is the market for goods that are produced in large quantities. Niche market is a specialized small segment of a much larger market. And market segmentation, when a market is broken down into subgroups which share similar characteristics. Segmenting marketing: income group, age, region, gender, use of product, lifestyle, family size. Just a reminder, what is segmenting market? When we divide the market into different groups and subgroups to cater their needs much better and to have the cost effective marketing. Reasons why the importance of market orientation is growing: great competition, short life cycle, consumers are more demanding, markets are more fragmented, competitors have a clear idea of customer needs, customers are more informed, let's move to the next topic, that is market research. Like I mentioned earlier, we are having the revision session going on.
market research, very crucial for the success of a product or a business. Why market research needed to reduce the risk associated with new product launches, to predict future demand changes, to explain patterns and sales of existing products and market trends, to assess the most favored designs, flavored styles, promotions and packaging. Methods of primary research questionnaires can be done face to face through telephone, post or the internet. Online surveys can also be conducted whereby researchers will email the sample members to go on to a particular website and fill out a questionnaire posted there. These questions need to be unbiased, clear and easy to answer to ensure that reliable and accurate answers are logged in. Methods of primary research test marketing. This can take place after a decision has been made to produce a limited quantity of a new product, but therefore a full-scale national launch is made. Focus group. A group of people who are asked about their attitude towards a product, service, advertisements, or new style of packaging. Consumer surveys. These involves directly asking consumers or potential consumers for their opinions and preferences. Again, these are all the method of the primary research, and primary research is also called the field research when especially we are introducing a new product. The other methods of primary research: observation and recording. Using this approach, market researchers, observers and records how consumers behave. They can count the number of people or cars that pass a particular location in order to assess the best site for a new business. Then sample is a subset of a population that is used to represent the entire group as a whole when doing research. A random sampling occurs when people are selected at random for research, while quota sampling is when people are selected on the basis of certain characteristics, age, gender, location, etc. for research. In case of a lucky draw, in case of computerized balloting, these are all random sampling. Now, secondary research is also called the desk research. Mind you, that category of research is conducted especially when the product is already launched, but the data needed internally or externally to find out the price changes of competitors, to find out how much production and sales made last year and so. So it could be internal company record like customer sales record. Externally, it could be government publications, local libraries, trade organizations, market reports, because they are market research agencies. So they do the research and this is what their job. They hire people for this purpose, newspaper reports and so on. Very crucial, the reliability and accuracy of market research depends upon a large number of factors. Number one, how carefully the sample was drawn up, the size, the types of people selected, how questions were phrased in questionnaires and surveys, who carried out the research, and bias, newspapers, article are often biased. Biasness when the opinion is one-sided. Age of information, obsolete, outdated. So this is it with the market research. Now let's look into the four P's, that is product, place, price and promotions. Marketing mix, products and packaging. Product, to be a successful product, so that nobody can beat in the market, should be able to satisfy existing customers' wants and needs, the right quality so that the consumers are willing to pay the price, the right price so that producers make a reasonable profit, designed to suit brand image, durable.
कंज्यूमर, देर आर डिफरेंट टाइप्स ऑफ प्रोडक्ट्स बाय द वे, कंज्यूमर गुड्स, कंज्यूमर सर्विसेज, प्रोड्यूसर गुड्स, प्रोड्यूसर सर्विसेज. कंज्यूमर गुड्स आर गुड कंज्यूम बाय पीपल, यूजली द फास्ट मूविंग कंज्यूमर गुड्स. कंज्यूमर सर्विसेज, हेयर ड्रेसर्स, प्लम्बर्स, टीचर्स, लाइक वी आर हैविंग ऑनलाइन क्लासेस, दीज आर द सर्विसेज. हॉस्पिटल्स, ऑनलाइन फूड पांडा, दराज, टिपिकली स्पीकिंग दीज आर ऑल कंज्यूमर सर्विसेज. प्रोड्यूसर गुड्स, बी टू बी बिजनेस गुड प्रोड्यूस फॉर अदर बिजनेस टू यूज मशीनरी. वेयर एज प्रोड्यूसर सर्विसेज, सर्विसेज टू हेल्प अदर बिजनेस एडवर्टाइजिंग एजेंसीज. Product must have having good features, easy to manufacture, reliable, capable of stimulating new ones from the consumer, having some very distinctive qualities to make it stand out, USP, the first of its in the market or being new and improved in comparison to its competitors, innovation. Now, why brand image is important? Brand image is an identity given to a product that differentiates itself from a competitor's products. Brand loyalty, when customers keep buying the same brand again and again instead of switching over to competitors. Consumers recognize the product more easily when looking at a similar products help differentiate one company's product from another. Now, their product can be charged higher than less well-known brands. If there is an established high brand image, then it is easier to charge high prices because customers will buy it. Now, easier to launch new products into the market if the brand image is already established. Product differentiation through USP. An important part of the marketing of the product is through product differentiation. This means making the product different from its competitors. Product differentiation can be achieved through distinctive design, branding like a Nike, Reebok, performance, Audi, Mercedes, BMW. A unique selling point is a point or benefit that separates a product from its competitors. Product life cycle, introduction, growth, maturity, and decline. Stages of product life cycle, we have introduction, growth, maturity, and decline. Very important aspect of the one. Introduction, when it is launched onto the market, sales will grow slowly as not many people are aware of the product yet, and therefore informative advertising will be used. Usually price skimming is used as there is no competition. Growth, when sales start to grow rapidly, advertising is changed to persuasive to availability. Prices are reduced as new competitors enter the market. By the way, I always tell my students, when we speak in terms of business and economics, this is what happening in the daily life. So just by looking at the word, we can easily figure it out what they are asking. Kya pooch rahe hain wo aapse? Chahe wo growth ho, maturity ho, brand loyalty ho, brand image ho. Brand image kya hai? Ek achha image hai. लॉयल आपको पता है वफादार कहते हैं कि ब्रांड लॉयल्टी कि जितना ज़्यादा वफादार हैं आपने बस नेस्ले ही पीना है या आपने बहुत से लोगों को पेप्सी पसंद होती है बहुत से लोगों को कोक पसंद होती है एंड सो ऑन तो यू कैन इजीली फिगर इट आउट ये कि व्हाट आर द टर्म्स एंड व्हाट आर द टेक्निकल देयर आर जस्ट फ्यू ऑफ देम तो वो हम मेक श्योर कर लेते हैं कि उसको समझाते हैं लाइक नीश मार्केट है मास मार्केट एंड सो ऑन नाउ डिक्लाइन व्हेन सेल्स डिक्रीज एज द प्रोडक्ट हैज लॉस्ट इट्स अपील एडवर्टाइजिंग इज रिड्यूस्ड एंड स्टॉप्ड एंड प्राइसेस आर रिड्यूस्ड अ लॉट Product lifecycle extension. When a product reaches the maturity or saturation stage of its product lifecycle, a business may stop sales starting to fall by adopting extension strategies. अच्छा अब इसको देखना है खास तौर पे ये जो blue shaded है यानी product अपनी life पूरी करने जा रही है बूढ़ी हो रही है product. अब हमने उसको किस तरह जो है revitalize करना है उसको वापस young करना है तो ये down होने के बाद अब कैसे आएगी अब ये जो है प्रोडक्ट पे डिपेंड करता है और ये हमारी मार्केटिंग पे भी डिपेंड करता है अब ये हैव अ कमबैक के लिए पॉइंट्स हैं
कि हाउ वी कैन हैव अ कमबैक कि जब उसका डिक्लाइन शुरू हो जाए। बहुत सारी प्रोडक्टें नीचे जाना शुरू होती हैं, नए रीलॉन्च आता है, नई मार्केटिंग कैंपेन होता है। जैसे सर्फ नीचे जा रहा था, उन्होंने कैंपेन लॉन्च की, दाग तो अच्छे होते हैं, ऊपर हो गया। सिविक का रीबॉर्न का मॉडल है, सिविक नीचे डाउन हो रही थी, हर कोई टोयोटा पूछ रहा था, सिविक ने रीबॉर्न का निकाला तो वहाँ उसकी सेल चल गई, और अभी जैसे नई नई सिविक की बड़ी डिमांड है, ठीक है ना। इसी तरह नए मॉडल, नए लोग, सो दीज आर द थिंग्स हैविंग अ कमबैक, इंट्रोड्यूसिंग न्यू वेरिएशंस ऑफ द ओरिजिनल प्रोडक्ट, सेल इनटू न्यू मार्केट्स, मेक स्मॉल चेंजेस टू द प्रोडक्ट डिजाइन और पैकेजिंग, सेल थ्रू एडिशनल डिफरेंट रिटेल आउटलेट्स, इंट्रोड्यूस अ न्यू इम्प्रूव वर्जन ऑफ ओल्ड प्रोडक्ट, यूज न्यू एडवर्टाइजिंग कैंपेन जैसे बताए, रीलॉन्च एंड डेवलप कॉम्प्लीमेंट्री प्रोडक्ट्स, जैसे आईफोन अपना जो है हैंड्स फ्री बनाती है, या और जो है अपने दूसरे गैजेट्स बनाती है कि जिसकी वजह से जो है वो सेल्स हो रही है। बहुत सी फिर जैसे कि आपका एवरी डे है वो मग दे देता है, कोक जो है ग्लास फ्री देती है कॉम्प्लीमेंट्री, ठीक है, तो दे कैन इजीली कैटन फॉर दैट, ठीक है। नेक्स्ट जो है हमारा मार्केटिंग मिक्स प्राइसिंग, प्राइस इज द अमाउंट ऑफ मनी प्रोड्यूसर्स आर विलिंग टू सेल और कंज्यूमर्स आर विलिंग टू बाय फॉर द प्रोडक्ट। ये मैं बार बार बोलता हूँ कि भाई दो चीज़ें अगर हो तो कोई भी आपको बीट नहीं कर सकता, ठीक है। दो चीज़ें ज़रूरी होनी चाहिए, एक तो ये है कि प्राइस अच्छी हो, ठीक है, और दूसरी ये है कि भाई आपकी क्वालिटी अच्छी हो, एक तो सेकेंड, बीट यू। फॉर एग्जाम्पल, चाहे वो डॉन ब्रेड हो, चाहे वो रूह अफ़ज़ा हो, चाहे वो रफान जेली हो, कोई भी हो, कि आपकी प्रोडक्ट को कोई भी बीट नहीं कर सकता, ठीक है। न्यू प्राइसिंग स्ट्रेटजीज फॉर वेरियस रीजन, हम मार्केटिंग मिक्स प्राइसिंग का 4 P's हैं जो कि आपके बड़े इंपॉर्टेंट होते हैं मार्केटिंग मिक्स के। 4 चैप्टर हैं आपके, प्रोडक्ट, प्राइस, प्लेस, प्रमोशंस, ठीक है। न्यू प्राइसिंग स्ट्रेटजीज फॉर वेरियस रीजन्स टू ट्राई टू ब्रेक इन टू न्यू मार्केट, टू ट्राई टू इंक्रीज इट्स मार्केट शेयर, ठीक है, टू ट्राई टू इंक्रीज इट्स प्रॉफिट्स, टू मेक श्योर ऑल इट्स कॉस्ट आर कवर्ड एंड अ पर्टिकुलर प्रॉफिट इज अर्न। तो ये रीजन होते हैं कि आप जो है कोई भी बिजनेस जो है नई प्राइसिंग स्ट्रेटजीज यूज करता है, ठीक है। और प्राइसिंग स्ट्रेटजीज अगर हम देखें तो वो कौन सी होंगी आपकी, सबसे पहली है प्राइस स्कीमिंग। प्राइस स्कीमिंग, सेटिंग अ हाई प्राइस फॉर न्यू प्रोडक्ट दैट इज यूनिक और वेरी डिफरेंट फ्रॉम अदर प्रोडक्ट्स ऑन द मार्केट। इसके एडवांटेजेस क्या है, प्रॉफिट अर्न्ड इज वेरी हाई, हेल्प्स रिकवर कंपनसेट रिसर्च एंड डेवलपमेंट कॉस्ट। डिसएडवांटेज क्या है, इट मे बैकफायर इफ कंपेटिटर्स प्रोड्यूस सिमिलर प्रोडक्ट्स एट अ लोअर प्राइस। तो प्राइस स्कीमिंग बहुत ही हाई प्राइस इन्वेंशन के लिए होता है, जैसे आईफोन है या Samsung 20 निकाला, 2.5-3 लाख का फ़ोन है। इसी तरह लेम्बर्गिनी है, अरमानी है, ठीक है, या फिर आपकी जो है फिरारी है, फिर या फिर नीश मार्केट के लिए होगा, ठीक है। तो दिस इज वाई इट्स वेरी इंपॉर्टेंट टू लुक इन टू इट। एडवांटेजेस क्या है, प्रॉफिट अर्न इज वेरी हाई, वी ऑलरेडी डिस्कस, हेल्प रिकवर कम यानी आपकी जो इनिशियल डेवलपमेंट कॉस्ट है जो कि मिलियंस मिलियंस में होती है। डिसएडवांटेज क्या है, इट मे बैकफायर इफ कंपेटिटर्स प्रोड्यूस सिमिलर प्रोडक्ट्स एट अ लोअर प्राइस। पेनिट्रेशन प्राइसिंग क्या है, सेटिंग अ वेरी लो प्राइस टू अट्रैक्ट कस्टमर्स टू बाय न्यू प्रोडक्ट। हमने जो प्रोडक्ट लाइफ साइकिल देखा था उसमें खास तौर पे ये जो पेनिट्रेशन प्राइस है इंट्रोडक्शन फेज पे यूज़ करती है, ये बड़ा मैटर करता है कि भाई आपकी जो प्रोडक्ट है वो कौन से फेज पे जो है वो जा रही है। अब एडवांटेजेस क्या है, अट्रैक्ट कस्टमर्स मोर क्विकली, ये कैन इंक्रीज मार्केट शेयर क्विकली। जाहिर है जब प्राइस दूसरी प्रोडक्ट से कम होगी, अब कोक पेप्सी है, नेक्स्ट कोला आई है, तो नेक्स्ट कोला पेनिट्रेशन प्राइसिंग यूज करेगी। 50 रुपए का कैन है पेप्सी कोक का, तो वो 45 पे आएगी, ठीक है ना। तो कोई ब्रेड है 55 पे, सारी बेक पार्लर मोर है या डॉन है, ये बेक रही हैं, तो अगर कोई नई प्रोडक्ट आएगी इन टर्म्स ऑफ ब्रेड तो वो 50 पे जो है अगर वो करेंगी या 45 पे, तो डेफिनेटली वो ये कि उसकी सेल अच्छी हो सकती है। डिसएडवांटेज क्या है, लो रेवेन्यू होगी, कैन नॉट रिकवर डेवलपमेंट कॉस्ट क्विकली, टाइम लगेगा उसको।
कंपेटिटिव प्राइसिंग क्या है? सेटिंग अ प्राइस सिमिलर टू दैट ऑफ कंपेटिटर्स प्रोडक्ट्स व्हिच आर ऑलरेडी अवेलेबल इन द मार्केट, ठीक है जी। एडवांटेज क्या है? बिजनेस कैन कम्पीट ऑन अदर मैटर्स सच एज सर्विस एंड क्वालिटी। और डिसएडवांटेज क्या होंगे? स्टिल नीड टू फाइंड वेज ऑफ कम्पीटिंग टू अट्रैक्ट सेल्स। अच्छा, अब कॉस्ट प्लस प्राइसिंग में क्या होगा? कॉस्ट प्लस प्राइसिंग सेटिंग प्राइस बाय एडिंग अ फिक्स अमाउंट टू द कॉस्ट ऑफ मेकिंग और बाइंग द प्रोडक्ट। एडवांटेज क्या है? क्विक एंड ईजी टू वर्कआउट द प्राइस है, मेक श्योर दैट द प्राइस कवर्स ऑल ऑफ द कॉस्ट। डिसएडवांटेज क्या है? प्राइस माइट बी सेट हायर देन कंपेटिटर। प्रमोशनल प्राइसिंग क्या होगी? सेटिंग द प्राइस ऑफ अ फ्यू प्रोडक्ट्स एट बिलो कॉस्ट टू अट्रैक्ट कस्टमर्स इनटू द शॉप इन द होप दैट दे विल बाय अदर प्रोडक्ट्स एज वेल। एडवांटेजेस क्या हैं? हेल्प टू सेल ऑफ अनवांटेड स्टॉक बिफोर इट बिकम्स आउट ऑफ डेट, अ गुड वे ऑफ इंक्रीजिंग शॉर्ट टर्म सेल्स एंड मार्केट शेयर। डिसएडवांटेज क्या होगा? रेवेन्यूज ऑन ईच आइटम इज लोअर सो प्रॉफिट मे ऑल्सो बी लोअर। ये जो प्रमोशनल प्राइसिंग है, ये जब भी प्रोडक्ट मेच्योरिटी पे जा रही होती है, जब प्रोडक्ट सेचूरेट हो गई, हर किसी के पास सेलफोन पहुंच गया, ठीक है, इसी तरह हर किसी ने एलईडी ले लिया, तो अब जो है वो मैटर करता है, फिर वो डील लगाते हैं कि 30% ऑफ है, 40% ऑफ है, या उसके साथ कोई और कॉम्प्लीमेंट्री प्रोडक्ट मिल रही है एंड दिस एंड दैट। बड़ी इंटरेस्टिंग स्ट्रैटेजी है ये डायनेमिक प्राइसिंग। डायनेमिक प्राइसिंग रेफर्स टू चार्जिंग डिफरेंट प्राइसेस फॉर अ प्रोडक्ट और सर्विस डिपेंडिंग ऑन हु इज बाइंग इट और व्हेन इट सेल्स। के एडवांटेजेस क्या है? हाई प्रॉफिट एंड सेल्स, एडजस्टिंग टू द कंपटीशन, फ्लेक्सिबिलिटी है। और डिसएडवांटेज क्या है? नेगेटिव कस्टमर सेंटिमेंट्स हैं और प्राइस वॉर है। अब ये डायनेमिक प्राइसिंग क्या होती है, जैसे कि मूवी टिकट है या स्पेशली कॉन्सर्ट टिकट, शुरू में तो इतने महंगे नहीं होते, लेकिन जब टाइम शॉर्ट होता है दे गेट रियली एक्सपेंसिव। दूसरी अच्छी एग्जाम्पल क्या है? पीक सीज़न में, अभी तो कोरोना या पेंडेमिक है, आमतौर पे मरीज स्वाद का गान जो रूम्स होते हैं सीज़न में 15,000 का मिल रहा होता है, 12,000 का मिल रहा होता है, वही रूम ऑफ सीज़न में 5-6 हज़ार का, 7,000 का मिल जाता है। तो टाइमिंग्स आर रियली क्रूशल, ठीक है। और यही आपका एयरलाइन बुकिंग में भी होता है, पहले अगर कराएंगे तो सस्ता होगा, एंड टाइम पे कराएंगे तो एक्सपेंसिव होगा, एंड सो ऑन। यानी सेम प्रोडक्ट पे हर कस्टमर जो है वो डिफरेंट जो है प्राइस पे कर रहा होता है। फैक्टर्स दैट अफेक्ट अबाउट प्राइसिंग मेथड शुड बी यूज, इट इज अ न्यू और एग्जिस्टिंग प्रोडक्ट, इट इज न्यू देन प्राइस स्कीमिंग और पेनिट्रेशन प्राइसिंग विल बी मोस्ट सूटेबल इफ इट इज एन एग्जिस्टिंग प्रोडक्ट। कंपेटिटिव प्राइसिंग और प्रमोशनल प्राइसिंग विल बी अप्रोप्रिएट अगर नई प्रोडक्ट हो, ठीक है, या एग्जिस्टिंग होगी तो कंपेटिटिव और प्रमोशनल होगी। इज द प्रोडक्ट यूनिक, अलग ही है, बिल्कुल हटके, तो जाहिर है कि उसके लिए आप स्कीमिंग यूज कर सकते हैं, ठीक है। तो वो दैट वुड बी द बेसिक वन, क्योंकि कोई और कंपेटिटर नहीं है आपका। फैक्टर्स दैट अफेक्ट व्हाट प्राइसिंग मेथड्स शुड बी यूज, इज देयर अ लॉट ऑफ कंपटीशन इन द मार्केट, इफ यस कंपेटिटिव प्राइसिंग विल नीड टू बी यूज, डज द बिजनेस हैव अ वेल नोन ब्रांड इमेज, इफ यस प्राइस स्कीमिंग विल बी हाईली सक्सेसफुल। व्हाट आर द कॉस्ट ऑफ प्रोड्यूसिंग एंड सप्लाइंग द प्रोडक्ट, इफ देयर आर हाई कॉस्ट, कॉस्ट प्लस प्राइसिंग विल बी नीडेड टू कवर द कॉस्ट, इफ कॉस्ट आर लो तो मार्केट पेनिट्रेशन एंड प्रमोशनल प्राइसिंग विल बी मोर अप्रोप्रिएट, ठीक है। अब हम जो डिस्कस करने जा रहे हैं, मार्केटिंग मिक्स प्लेस, चैनल ऑफ डिस्ट्रीब्यूशन है, ठीक है, द मोड बाय विच अ प्रोडक्ट इज पास फ्रॉम द प्लेस ऑफ प्रोडक्शन टू द कस्टमर और रिटेलर। ईच चैनल इंक्लूड्स द सेम एक्टिविटीज, बाइंग, सेलिंग, प्रमोशन, स्टोरेज एंड ट्रांसपोर्टेशन। नाउ दिस कुड बी वाय इंटरमीडियरीज और डायरेक्टली। तो चैनल ऑफ डिस्ट्रीब्यूशन क्या होता है ये, ठीक है ना, जैसे कि अगर हम देखें यहाँ पे, ये मैन्युफैक्चरर है, यहाँ पे आप ट्रक के थ्रू या बाज़ दफ़ा जो जैसे हायर की फैक्ट्री लाहौर में, तो फैक्ट्री से निकलेगी फिर लाहौर से यहाँ कराची आई, यहाँ पे डिस्ट्रीब्यूटर होंगे, 3 करोड़ का तो शहर है जी। अब वो जो है डिस्ट्रीब्यूटर हर जगह का, सिंध, वो ईस्ट सेंट्रल का अलग होगा, ईस्ट का अलग होगा, वेस्ट का अलग होगा, सिंध इंटीरियर का अलग होगा। वो डिस्ट्रीब्यूटर क्या है, सारे रिटेलर और सदर में हो गया हायर के, या जो है आयशा मंजिल की इलेक्ट्रॉनिक मार्केट है वहाँ पे चले जाएंगे।
तो सारे जितने भी बड़े आपकी ब्रांड्स हैं या आप FMCG फास्ट मूविंग कंज्यूमर गुड हैं या ड्यूरेबल आइटम हैं, तो आपका चैनल ऑफ डिस्ट्रीब्यूशन इसी तरह चलता है। तो आप चैनल ऑफ डिस्ट्रीब्यूशन में वन में क्या होगा, मैन्युफैक्चर जैसे कि डायरेक्ट मैन्युफैक्चरर से या बिजनेस से कस्टमर का कांटेक्ट। तो अभी कोरोना पेंडेमिक में सबसे बेस्ट एग्जांपल है कि सारी ऑनलाइन चीज़ें हो रही थी, तो ऑनलाइन किस तरह हो रही है, बिजनेस से सारा कांटेक्ट किसका, कस्टमर, क्योंकि शॉप्स भी क्लोज थी, मॉल्स भी क्लोज थे, हर चीज़ ही क्लोज थी, ठीक है। तो आपकी या तो डिलीवरी हो रही थी और वो डायरेक्ट कहाँ से हो रही थी, बिजनेस से हो रही थी। मैन्युफैक्चरर सेल देयर प्रोडक्ट्स डायरेक्टली टू द कंज्यूमर, ना दिस इज अ डायरेक्ट एंड पर्सनल वे ऑफ सेलिंग, ऑफन यूज व्हेन सेलिंग डायरेक्टली फ्रॉम वन मैन्युफैक्चरर टू अनदर। अच्छा, अब ये B2B बिजनेस में भी होता है, कार पार्ट्स, जैसे सुजुकी वाला है, वो सारे पार्ट्स नहीं बनाता, बल्कि क्या है कि वो कहता है कि भाई ऐसा है कि आप जो है वो बम्पर बना दें, आप जो सीट्स बना दें, आप स्टेयरिंग बना दें, तो बहुत सारे इनके स्पेयर पार्ट्स के जो पार्टनर्स होते हैं तो उनको पार्ट सप्लाई कर रहे होते हैं, ठीक है। दूसरे, अच्छा जी, चैनल ऑफ डिस्ट्रीब्यूशन टू में अगर हम देखें तो प्रोड्यूसर सेल डायरेक्टली टू द रिटेल आउटलेट्स, टू सेल टू द कंज्यूमर, एग्जाम्पल ज्वेलरी है, फर्नीचर है, सुपर मार्केट चीज हो गया, इम्तियाज हो गया, ठीक है जी, या फैक्ट्री आउटलेट्स हो गए जैसे लिवाइस वगैरह का है, तो ये चैनल ऑफ डिस्ट्रीब्यूशन टू होता है। टू में क्या होगा, बिजनेस होगा या मैन्युफैक्चरर होगा, रिटेलर होगा और कंज्यूमर होगा। ये गाड़ियों में भी ये होता है, टोयोटा या होंडा, उनके अपने कार शोरूम्स होते हैं, कस्टमर वहाँ कार शोरूम्स में जाता है बीच में, और कोई होलसेलर वगैरह ये डिस्ट्रीब्यूटर नहीं होता। चैनल ऑफ डिस्ट्रीब्यूशन थ्री, मैन्युफैक्चर सेल्स टू होलसेलर इन लार्ज क्वान्टिटीज एंड द होलसेलर डिवाइडेड द स्टॉक इंटू स्मॉलर पोर्शन फॉर द रिटेलर्स टू बाय। ये ज़्यादातर आपकी डेली यूज ग्रोसरी प्रोडक्ट्स के लिए होता है, जैसे हम लास्ट पॉइंट देख रहे हैं ये फास्ट मूविंग कंज्यूमर गुड्स, डेली यूज आइटम, एग्जाम्पल ग्रोसरी प्रोडक्ट्स है। रिटेलर कैन नॉट बाय वेरी लार्ज क्वान्टिटीज ड्यू टू लैक ऑफ स्पेस एंड शॉर्ट शेल्फ लाइफ ऑफ प्रोडक्ट्स, सो होल सेलर्स बाय इट फॉर देम, ठीक है। उसके बाद चैनल ऑफ डिस्ट्रीब्यूशन फोर की बात करें तो व्हेन प्रोडक्ट्स आर एक्सपोर्टेड, मैन्युफैक्चरर्स मे यूज एन एजेंट इन अनदर कंट्री हु सेल्स ऑन बिहाफ ऑफ मैन्युफैक्चरर। एजेंट्स आर इंडिपेंडेंट पीपल और बिजनेस दैट आर अपॉइंटेड टू डील विद द सेल्स एंड डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ अ लार्ज रेंज ऑफ प्रोडक्ट्स। दिस गिव्स द मैन्युफैक्चरर सम कंट्रोल ओवर द वे द प्रोडक्ट इज सोल्ड। एजेंट्स आर अवेयर ऑफ लोकल कंडीशन एंड विल बी इन द बेस्ट प्लेस टू सेलेक्ट द मोस्ट इफेक्टिव प्लेसेस टू सेल। तो ये चैनल ऑफ डिस्ट्रीब्यूशन फोर कहाँ, जहाँ पे प्रोडक्ट्स बाहर से आप मंगवा रहे हो, तो जो है उसमें जो है वो आप को जाहिर है कि कस्टमर को आफ्टर सेल सर्विस भी चाहिए, उसकी प्रोडक्ट अगर ख़राब हो जाए तो वो कहाँ जाएगा, तो ऐसे में वो फिर एजेंट के पास आता है कि उसने अपने डिस्प्ले जो सर्विस सेंटर खोले होते हैं वहाँ जाके वारंटी क्लेम करता है सेल फोन्स वगैरह में या उसमें, ये हमारी एग्जाम्पल। नाउ व्हाट अफेक्ट्स प्लेस डिसीजन, द टाइप ऑफ प्रोडक्ट इट इज, इफ इट इज सोल्ड टू प्रोड्यूसर डिस्ट्रीब्यूशन वुड इधर बी डायरेक्ट स्पेशलिस्ट मशीनरी और होलसेलर जैसे नट बोल्ट स्क्रीज हो गए। टेक्निकलिटी अगर बहुत ज़्यादा है, जैसे टेक्निकल इन्फॉर्मेशन चाहिए, नीड टू बी पास टू द कस्टमर, डायरेक्ट सेलिंग इज यूजली प्रेफर्ड, ठीक है। उसमें कस्टमर को बताना होता है कि भाई हाँ ये प्रोडक्ट है, इस तरह करना है, ऐसे करना है। हाउ ऑफिन द प्रोडक्ट इज परचेज, इफ द प्रोडक्ट इज बॉट ऑन अ डेली बेसिस इट शुड बी सोल्ड थ्रू रिटेल स्टोर्स दैट कस्टमर्स कैन इजीली एक्सेस, ठीक है। या फिर द प्राइस ऑफ द प्रोडक्ट, इफ द प्रोडक्ट इज एन एक्सपेंसिव लग्जरी गुड्स इट वुड ओनली बी सोल्ड थ्रू अ फ्यू स्पेशलिस्ट हाई एंड आउटलेट्स, एग्जाम्पल लग्जरी वॉचेस एंड ज्वेलरी, ठीक है। नाउ व्हाट अफेक्ट्स प्लेस डिसीजन, द ड्यूरेबिलिटी ऑफ द प्रोडक्ट, इफ इट्स एन ईजी पेरिशेबल प्रोडक्ट लाइक फ्रूट्स इट विल नीड टू बी सोल्ड थ्रू अ वाइड अमाउंट ऑफ रिटेलर्स टू बी सोल्ड क्विकली। लोकेशन ऑफ कस्टमर्स, द प्रोडक्ट्स शुड बी इजिली एक्सेसिबल बाई इट्स कस्टमर्स, तो इफ कस्टमर्स आर लोकेटेड ओवर द वर्ल्ड लाइक ई कॉमर्स देन यू नो इट विल बी मोर स्पेशली। ये चीज़ तो आप एक्सप्लेन करने की ज़रूरत ही नहीं है, पेंडेमिक की बेस्ट एग्जाम्पल है कि ई कॉमर्स कितनी ज़्यादा काम में, चाहे वो फूड पांडा हो, चाहे वो दराज हो, ठीक है। तो ये जो है मशरूम्स हुई हैं स्पेशली, बहुत ज़्यादा बिजनेस इनको मिला है बिकॉज ऑफ
lockdown or social distancing. Now, where competitions sell their product in order to directly compete with competitors, the products need to be sold where competitors are selling to. जैसे कि मॉल्स हो गए या आपकी फूड स्ट्रीट हो गई या जो स्पेयर पार्ट्स के लिए प्लाजा हो गया, तो वो जो है बड़ा मैटर करता है उसमें. तो नाउ दिस इज इट फॉर टुडे. आप यू बेटर रिवाइज योर ऑल दीज टॉपिक्स एंड इंशाल्लाह यू विल बी टेस्टेड इन द फॉर्म ऑफ द क्विज दैट विल बी इन द नेक्स्ट क्लास. टेक केयर ऑफ योर सेल्फ. अल्लाह हाफिज़.